तो खाते गाँव में हो जाती है हल्की फुल्की बारिश, तो आनंद उठाने के लिए हम भी पहुंच जाते हैं। तो हम निकलते हैं नेमावर से खाते गाँव के लिए। तो डलते हैं गाड़ी में, पेट्रोल डालने के बाद आ जाते हैं खाते पीते गाँव, खाते गाँव में। तो आ जाते हैं यहाँ पर कचौड़ी की दुकान पे, जो कि यहाँ पर निकल रही कचौड़ी गरम गरम, और भीड़ ज़्यादा काफ़ी हो रही है। तो भीड़ का आनंद उठाने के लिए कचौड़ी का तो हम भी शामिल हो जाते हैं। और कचौड़ी खाने के बाद हम निकल चुके हैं कारपेट वाले भैया की दुकान पर, कारपेट लेने लगे, बाकी समझ में नहीं आ रहा हमको। तो हम आ जाते हैं, इतने में मिल जाता है ट्रैफिक। तो ट्रैफिक को पार करने के बाद आ जाते हैं मंगल मार्बल पर। तो मंगल मार्बल पर आने के बाद जो कि हमको हमारे घर के लिए टाइल्स लेना था, जो कि टाइल्स ले गए थे पर कम पड़ चुकी भैया की दुकान पे। तो यहाँ पर आ जाते हैं और टाइल्स लेने लग जाते हैं और बिल बनवा लेते हैं। इतने में हम आ चुके हैं भैया के गोडाउन में। तो गोडाउन में आने के बाद जो कि चारों तरफ टाइल्स ही टाइल्स दिख रही, कुछ नहीं कर। तो नए हो तो फॉलो करें, लाइक करते हैं। भैया हमको पहचान लेते हैं कि आप अगली बार आए थे हमारी दुकान में, तो भैया को ले लेते हैं ब्लॉग में। तो ब्लॉग में लेने के बाद हम आ चुके हैं भैया के डायरेक्ट मेन गोडाउन पे, यहाँ पे हमको टाइल्स रखना। तो भैया रखवाते थे टाइल्स और हम रवानगी लेते हैं नेमावर की ओर। नए हो तो फॉलो कर देना, मिलते हैं